हेलो गाइस, तो कैसे हो। तो आज हम हेलीपैड आके हमारे हेलीकॉप्टर को रेडी करते हैं और पैसेंजर भी कुछ ही देर में अपने A1 हेलीपैड पे पहुंच जाएंगे। और ये हमारा दूसरा हेलीकॉप्टर जिसकी आज कोई फ्लाइंग नहीं है, तो इसे पैक करके रखा है। और तभी कुछ ही देर में अपने पैसेंजर भी आ जाते हैं। और इनको वैसे जयपुर वाले तो सभी जानते होंगे क्योंकि इनके केक जयपुर में बहुत ही ज्यादा फेमस है और इनकी बेकरी केक कंट्री के नाम से है। और फिर पैसेंजर को हेलीकॉप्टर में बिठा के सीट बेल्ट लगवा देते हैं क्योंकि सेफ्टी बहुत ज्यादा जरूरी है। और फिर हेलीकॉप्टर को रेडी करता है टेक ऑफ के लिए। और जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और फॉलो कर लीजिए। और जिसको भी हेलीकॉप्टर बुक करना है वेडिंग के लिए, प्री वेडिंग शूट के लिए या फिर पुष्प वर्षा के लिए, तो वो हमें डीएम कर सकता है। और फिर इन सब ने हमारी हेलीकॉप्टर राइड को बहुत इंजॉय किया। और जिसने भी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और फॉलो कर लीजिए। तो मिलता है नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।